जब रुपना कचहरी में पहुंचा और सभी का वंदन किया, गजराजा ने रुपना को देखा और बोला, मारो इस पाजी को, इसका सर काट डालो। दरबानी को हुक्म दिया, फाटक बंद कर दो। वहां पर जितने भी बैठे थे सबने अपनी अपनी तलवार खींच लिया। चली सिरोही तब बंगले में होने लगी मार ही मार, बड़ा बहादुर वह बारी था जिसके कोई बरोबर ना, बड़ा बहादुर वह बारी था। एक को मारे दो गिर जावे, तीसरा दहशत से गिर जाए, कचर मचर बंगले में हो रही, कितने जवान पड़े भर राय, कचर मचर बंगले में हो रही। मारा भाला तब राजा पे सिर की कलंगी लई उठाए, एड़ लगा कर तब घोड़े को ओ फाटक पर पहुंचा जाए, एड़ लगा कर तब घोड़े को। बहुत से छत्री वहां पर घेरे होने लगी मार ही मार, छूटे फुहारा तब लोह के, बहने लगी खून की धार, छूटे फुहारा तब लोह के। दोनों तरफ से युद्ध आरंभ हो गया, रुपना खून से रंग बिरंग हो गया, दोनों हाथों में तलवार लिए सबसे अकेला युद्ध करता रहा। बहुतक वीर गिरे धरती पर, बहुतक भागे जान बचाए, घोड़ा कुदा कर रुपना चल पड़ा, ओ लश्कर में पहुंचा आए, घोड़ा कुदा कर रुपना चल पड़ा। आते देखा जब रुपना को, उदल बहुत खुशी हुई जाए, पूछा उदल जब रुपना से, सारा हाल कही समझाए, पूछा उदल जब रुपना से। सो सुनी माहिल चला वहां से, गजराजा पे पहुंचा जाए, आते देखा जब माहिल को, फौरन कुर्सी दई बिछाए, आते देखा जब माहिल को। हाल चाल तब पूछन लागे, तब माहिल ने कहा सुनाए, बड़े लड़ाके मोहवे वाले उनसे लड़े पेश न पाए, बड़े लड़ाके मोहवे वाले। माहिल गजराजा से बोला, मोहवे वाले बड़ा लड़ाका है, उनसे पार पाना मुश्किल है। अगर तुम मोहवे में बेटी का ब्याह करोगे तो रजपूती नसाएगा। मैं तुम्हें एक उपाय बताता हूँ, शरबत में जहर मिलाकर लश्कर में भिजवा दो, जो भी शरबत पिएगा सारे मारे जाएंगे। सारा काम अभी बन जावे, आ मैं कोई बिसारत ना, मन मान गई राजा के, ओ सूरज को लिया बुलाया, मन मान गई राजा के। भेद बता दिया शरबत का, फौरन लेकर पहुंचो जाए, हुक्म लाग में की देरी थी और कुछ देर लगी है नाए, हुक्म लाग बे की देरी थी। जहर मिले शरबत को लेकर, नाऊ नेगी संग लिवाए, सूरज पहुंचे जा लश्कर में, बैठे जहां बना फल राय, सूरज पहुंचे जा लश्कर में। शरबत रखवा दिया समूह पर, और आला से कही सुनाए, शरबत भेजा है राजा ने, उस लश्कर को देऊं पिलाए, शरबत भेजा है राजा ने। सारे जवान जन्माशय की तरफ चल पड़े, आल्हा अपने लिए शरबत मंगवाया। जैसे ही शरबत हाथ में लिया, उसे जोरों की छींक आ गई। तब देवा को बुलवाया गया। देवा बोला, जितने भी शरबत हैं सबको फिकवा दिया जाए, इसमें जहर मिला है। जब सुन लिया नर उदल ने, थोड़ा शरबत लिया उठा, भर के चुल्लू अब शरबत का, एक कुत्ते को दिया पिलाए, भर के चुल्लू अब शरबत का। पीते कुत्ता गिरा धरन पर, जैसे काल कबूतर खाए, यह गत देखी जब कुत्ते की, सूरज गया सनाटा खाए, यह गत देखी जब कुत्ते की। गुस्सा आ गया उदय चंद को, सूरज से कही सुना, घटिया राजा के बेटे हो,
तुम घट करी यहाँ पे आए, घटिया राजा के बेटे हो। ऐसे कहके वा सूरज से ओने गिन को मारन लाग, इधर उधर की राह देखते। सूरज चले किले को भाग, इधर उधर की राह देखते।